हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय चैनल टेक अमित। आज हम लोग Lenovo IdeaPad, आज हम लोग ये Lenovo IdeaPad 15iiL05 लैपटॉप में M.2 NVMe SSD इंस्टॉल करेंगे। तो NVMe क्या है? NVMe है नॉन वोलेटाइल मेमोरी एक्सप्रेस। ये नेक्स्ट जनरेशन SSD है जो आपका नॉर्मल, जो आप लोग का ट्रेडिशनल SATA SSD या SATA हार्ड डिस्क से बहुत ज़्यादा स्पीड है। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे इंस्टॉल किया जा सकता है Lenovo IdeaPad 3 15iiL05 में। फ्रेंड चलिए तो पहले इसका स्क्रू खोल लेते हैं, साइड से पीछे से देख लेते हैं। स्क्रू सब खोल लीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, बिना स्क्रू खोले इसका जो कैबिनेट को मतलब आप चार के मत खोलिएगा तो टूट सकता है। तो जितना स्क्रू है पहले ध्यान से देख लीजिए कहाँ कहाँ स्क्रू है, वो सारा स्क्रू आप खोल दीजिए। मैंने ये सारा स्क्रू खोल दिए। इसके बाद मेरे पास एक जो एक्सपायर्ड डेबिट कार्ड था, मैं उससे कर लिया। उससे यहाँ पे जो आपका थोड़ा सा भी इसमें रहेगा, ये देखिए इसको चार्ज देना है। ये आप डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, या जो लोग गिटार प्ले करते हैं वो स्पेक्ट्रम है, उस स्पेक्ट्रम से भी कर सकते हैं। या अमेज़न में ऑनलाइन आप लैपटॉप का टूल्स जो है, लैपटॉप खोलने का जो टूल्स है वो भी परचेस कर सकते हैं। अमेज़न में मैंने उसका लिंक दे दिया हूँ। तो चलिए इसको पहले कैबिनेट को हम लोग खोल लिए। ये थोड़ा ध्यान से खोलिएगा, ये सब लॉक सिस्टम रहता है। ये खोलिए एक बार। अगर हम लोग इसको खोल दें तो आप लोग देख लीजिए, ये है आपका खोल देने के बाद जो बोर्ड है, ये बोर्ड है। इसमें देखिए ये हो गया आपका हार्ड डिस्क, ये तोशिबा का हार्ड डिस्क लगा हुआ है। इसमें M.2 SSD जो हम लोग यहाँ पे अपग्रेड करेंगे, जो इंस्टॉल करेंगे वो यहाँ पे आपका इंस्टॉल होगा। ये आपका तोशिबा का हार्ड डिस्क है और ये आपका इनबिल्ट बैटरी और रैम है। तो अगर बैटरी, हार्ड डिस्क और रैम कुछ भी आपको चेंज करने का ज़रूरत पड़ा तो आप इसी हिसाब से उसको खोल के कर दीजिएगा। ये देखिए मेरा हाथ में अभी जो आपको दिखाएं, जैबोनिक्स का है M.2 NVMe SSD। M.2 इसका मतलब है कि जो स्मॉल, मतलब थोड़ा सा जगह में जो इंस्टॉल हो जाएगा। ये M.2 है, जैबोनिक्स का 256 GB SSD है। तो चलिए इसको आपको दिखाएं कहाँ ये इंस्टॉल होगा। तो ध्यान से देख लीजिए ये किधर इंस्टॉल होगा, आराम से कीजिएगा। देखिए यहाँ पे इसको पुश करके, जैसे रैम लगाते हैं सिंपल एकदम वैसे ही है। इसका घाट है, वो घाट देख लीजिएगा, देख के कर दीजिएगा। इसको यहाँ पे इंस्टॉल करके इसको स्क्रू से टाइट कर दीजिएगा। से टाइट नहीं कीजिएगा तो इसका डिटेक्ट में प्रॉब्लम आएगा। चलिए स्क्रू से टाइट कर लिए। आप टाइट करने के बाद एक बार सब ठीक से देख लीजिएगा, टाइट है। कहीं ठीक से नहीं बैठेगा तो इसमें थोड़ा दिक्कत हो सकता है। तो टाइट करके एक बार देख लीजिएगा सर। उसके बाद जो कैबिनेट है, कैबिनेट को पहले जैसे लॉक था उस हिसाब से पहले लॉक करना है। उसके बाद इसका जो स्क्रू है, जो स्क्रू हम लोग खोले थे, और ध्यान से रखिएगा जहाँ जहाँ जिसका जो स्क्रू है उसको उसी हिसाब से लगाइए। कोई स्क्रू बड़ा है, कोई स्क्रू छोटा है। तो खोलने का टाइम एक बार देख लीजिएगा कि कौन सा स्क्रू किधर लगेगा। इसको स्क्रू सब टाइट कर लेते हैं। स्क्रू टाइट करने के बाद एक बार हम लोग बूट करके देखेंगे कि मेरा SSD डिटेक्ट कर रहा कि नहीं। अगर SSD डिटेक्ट कर गया तो इसका मतलब कि आपने सही से अपग्रेड या सही से इंस्टॉल किए हैं। तो चलिए स्क्रू सब टाइट होने का कगार में है। देखिए इसको ऑन किए,
इसको खोलने के बाद ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद इसका बूट ऑप्शन जो है F12 में है। चलिए इसको ऑन करते हैं। ऑन करके F12 को प्रेस करते रहेंगे। जैसे F12 को प्रेस करेंगे इसका बूट ऑप्शन आएगा। देखिए ये बूट ऑप्शन आ गया। बूट ऑप्शन में ये दिखा रहा है, देखिए लास्ट से सेकंड जैब्रॉनिक्स, यही है आपका SSD, मतलब आपका SSD सही से इंस्टॉल हो गया। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें।